ड्राई कफ में कुछ ऐसे तत्व होते हैं जैसे कि हम लोग डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन होता है, हाइड्रोब्रोमाइड होता है, क्लोरोफेनिकॉल होता है। तो सिरप में कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो आपकी खांसी को कंट्रोल करते हैं। तो सबसे पहला इसमें नाम आता है जेडेक्स का। जेडेक्स एक बहुत ही असरदार सिरप है जो कि आपको बहुत ही सस्ती 100-150 में मिल जाने वाली है, जिसका आप सेवन सुबह 10 ml और शाम के 10 ml कर सकते हैं। वहीं दूसरा हम लोग बात करते हैं तो एलेक्स नाम की एक सिरप आती है, वो भी आपके लिए बहुत ही असरदार साबित होगी, जिसका सेवन आप 10 ml सुबह और 10 ml शाम कर सकते हैं। वहीं अगर हम लोग तीसरी बात करते हैं तो तीसरी सिरप आती है जिसको हम लोग बोलते हैं ग्रिलिंटस। तो ग्रिलिंटस नाम से एक दवा आती है, ये भी आपके ड्राई कफ में प्रयोग की जाने वाली एक सिरप है।